ଆମର ବୀଜଗଣିତ ପାର୍ଟଟି ସରିଯାଇଛି। ଏବେ ଆମେ ଜ୍ୟାମିତି ପାର୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଜ୍ୟାମିତି ପାର୍ଟରେ ଯାହା ବି ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ରହିବ, ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ମୂଲ୍ୟ 5 ମାର୍କ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ଆମେ ଆଉ ଡେରି ନକରି ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଜ୍ୟାମିତିର ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ, ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନଟି କ'ଣ ରହିଛି ଭଲ ଭାବରେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର। ପ୍ରମାଣ କର ଯେ ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ ଏହାର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁଗାମୀ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପ୍ରତି ଲମ୍ବ। ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ଉପପାଦ୍ୟ ତୁମମାନଙ୍କର ଜ୍ୟାମିତିରେ। ଉପପାଦ୍ୟ ଗୋଟିଏ ନିହାତି ଆସିବ, ମାନେ ଦୁଇଟା ଉପପାଦ୍ୟ ଆସିବ, ସେ ଦୁଇଟାରୁ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଗୋଟିଏ କରିବାର ଅଛି। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ପ୍ରଥମ ଉପପାଦ୍ୟ, ଏଇଟା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛି, ବହୁତ ଟାଇମ୍ରେ ଆସିଛି। ମୁଁ ମଧ୍ୟ ଯେତେବେଳେ ଏକ୍ଜାମ୍ ଦେଇଥିଲି ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଆସିଥିଲା। ତ ଏଇଟା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛି। ଓକେ, ତ ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଯେତେବେଳେ ତୁମେମାନେ ଉପପାଦ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିବ ତ ଆନ୍ସର୍ ଲେଖିବା, ସେତେବେଳେ ତିନୋଟି ଜିନିଷ ନିହାତି ରହିବ। ପ୍ରଥମେ ହେଉଛି ଦତ୍ତ, ଦତ୍ତ କ'ଣ ଅଛି। ସେକେଣ୍ଡରେ ହେଉଛି ପ୍ରାମାଣ୍ୟ, ମାନେ ପ୍ରମାଣ କ'ଣ କରିବାକୁ ଦେଇଛି। ତୃତୀୟରେ ହେଉଛି ପ୍ରମାଣ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇ ତିନିଟା ଜିନିଷ ଯେମିତି ହେଲେ ବି ରହିବ। ତ ଆମର ଏଠି ଦତ୍ତ କ'ଣ ରହିଛି ନା, ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଓ, ତା'ମାନେ ସେ କ'ଣ ଦେଇଛି, ଆମେ ପ୍ରମାଣ କରିବା ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ ଏହାର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁଗାମୀ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପ୍ରତି ଲମ୍ବ। ଏଇଠି ଆମେ ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରିଦେଲେ, ବୃତ୍ତର ନାମ ହେଉଛି ଏ ବି ସି, ଏଇ ପିଟା ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶକ, ଏଇଟା ହେଉଛି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ଏଇ ଓପି ଓଟା ହେଉଛି କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ, ଓପି ହେଉଛି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ଓପିଟା ପୁଣି କେଉଁ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁଗାମୀ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ମାନେ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁରୁ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଅଙ୍କନ ହେଇଛି। ତ ଆମକୁ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବାର ଅଛି ଏଇ ଆଙ୍ଗେଲଟା ହେଉଛି 90 ଡିଗ୍ରୀ ବା ଓପି ଲମ୍ବ ଏଲ୍ ସରଳ ରେଖା, ଏଇଟା ହେଉଛି ଏଲ୍ ସରଳ ରେଖା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ଦତ୍ତ କ'ଣ ନା, ଦତ୍ତ ହେଉଛି ଏ ବି ସି ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଯାହାର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ହେଉଛି ଓ। ଆଉ କ'ଣ ଜଣା ଅଛି ନା, ଏଲ୍ ରେଖା ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ, ଏଲ୍ ରେଖା ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ, ଆଣ୍ଡ ପି ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ଓ ପି ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁଗାମୀ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ଆମକୁ ପ୍ରାମାଣ୍ୟରେ କ'ଣ ଲେଖିବାର ଅଛି ବା କ'ଣ ପ୍ରମାଣ କରିବାର ଅଛି ନା, ଓପି ଲମ୍ବ ଏଲ୍, ଓପି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଟୁ ଏଲ୍ ସରଳ ରେଖା ଆମକୁ ପ୍ରମାଣ କରିବାର ଅଛି। ତାହେଲେ ଚାଲ ଆମେ ପ୍ରମାଣ କରିବା। ଦେଖ, ଏଇଠି ମୁଁ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ ନେଇଛି, କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଭଲ ଭାବରେ ଦେଖ, କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁ, କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁ ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତର ଏକ ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ, ଏଇଟା ମନେ ରଖିଥାଅ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆମେ ଏବେ ପ୍ରମାଣ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ମୁଁ କହିଥିଲି କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁ ବୃତ୍ତର ଏକ ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ, ତା ମାନେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ମନେ ପକାଅ ଯେ ବୃତ୍ତରେ ଯେକୌଣସି ବିନ୍ଦୁ, ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ଆମେ ନେବା, କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ତାର ଦୂରତା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଠାରୁ ଯେଉଁ ଦୂରତା ଅଛି ସର୍ବଦା ସାନ ହେବ, ମାନେ ଓ କ୍ୟୁ। ଓ କ୍ୟୁ ହେଉଛି, ଓ କ୍ୟୁର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କେତେ ବା କେଉଁଟା ନା, ଦେଖ ଏଇଟା ହେଉଛି ଓ କ୍ୟୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଓ ପି। ଓ କ୍ୟୁଟା ସର୍ବଦା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଠାରୁ ବଡ଼ ହେବ, ମାନେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧଟା ସାନ ହେବ। ତାହେଲେ ମୁଁ ଏଠି ଲେଖିଲି ଓ କ୍ୟୁ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଓପି, ଯେହେତୁ ଓପି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ଠିକ୍ ଅଛି, ମାତ୍ର କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁ ଏଲ୍ ଉପରିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ଯାହାକି ପି ଠାରୁ ଭିନ୍ନ, ପି ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଣ୍ଡ ଓପି ହେଉଛି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ଓକେ, କ୍ୟୁର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଅବସ୍ଥାନ ଲାଗି ଓ କ୍ୟୁ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଓପି, ଓପି ହେଉଛି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ପିର ବିନ୍ଦୁର ପି ବିନ୍ଦୁଟାକୁ ଆମେ ତ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବାନି, ଯଦି ଚେଞ୍ଜ କରିବା କାହାକୁ ନା କ୍ୟୁ, କ୍ୟୁର କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ରଖିଲେ କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ତାର ଦୂରତା ଓପି ଠାରୁ ସର୍ବଦା ବଡ଼ ହେବ। ତା ମାନେ ଓପି ହେଉଛି ଏଭଳି ଏକ ବିନ୍ଦୁ, ମାନେ ଓପି ହେଉଛି ଏଭଳି ଏକ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ବା ପି ହେଉଛି ଏଭଳି ଏକ ବିନ୍ଦୁ ଯାହାଠାରୁ କ୍ୟୁର ଦୂରତା କେନ୍ଦ୍ରଠାରୁ ସବୁବେଳେ ବଡ଼ ହେବ। ତାହେଲେ ସେ ଦେଇଛି ତାହେଲେ ଓପି କ୍ଷୁଦ୍ରତମ ରେଖା, ଓପି ହେଉଛି ସବୁଠାରୁ କ୍ଷୁଦ୍ରତମ ରେଖା, ଆଉ ଓପିଟା କ'ଣ ନା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ଆଉ କେନ୍ଦ୍ରଠାରୁ ଯାହାର ଯେଉଁ ରେଖାର ଦୂରତା, ମାନେ ଯେଉଁ ବିନ୍ଦୁଟା ବୃତ୍ତ ଉପରିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ, କେନ୍ଦ୍ରଠାରୁ ତାର ଦୂରତା ସବୁଠୁ କ୍ଷୁଦ୍ରତମ, ସିଏ ହେଉଛି ବୃତ୍ତର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ପ୍ରତି ଲମ୍ବ। ତାହେଲେ ଓପି ଲମ୍ବ ଏଲ୍ ପ୍ରୁଭ୍ଡ, ଏଇଟା କନ୍ସେପ୍ଚୁଆଲ ଜିନିଷଟା ଥିଲା, ଯେତେବେଳେ ତୁମେମାନେ ଏଇଟାକୁ ଦେଖିବ ଭଲରେ ଦେଖିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, କାହିଁକିନା ଏଇଟା କାଲକୁଲେସ୍ ନାହିଁ, ଭଲସେ ଦେଖିବ, ୱାର୍ଡିଂ ଠିକ୍ ହେବା ଦରକାର। ଓକେ, ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଉପପାଦ୍ୟ, ପ୍ରଥମ ଉପପାଦ୍ୟ। ଏହାର ଅର୍ରେ କେତେ ମାର୍କର କୋଶ୍ଚିନ୍, ଏଇଟା ନା 5 ମାର୍କର କୋଶ୍ଚିନ୍। ଏହାର ଅର୍ରେ ଆଉ ଏକ ଉପପାଦ୍ୟ ଆସିବ, ତାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା। ଚାଲ, ଅର୍ରେ ଯେଉଁ ଉପପାଦ୍ୟଟା ଅଛି କ'ଣ ଅଛି ନା, ପ୍ରମାଣ କର ଯେ ଏକ ବୃତ୍ତାନ୍ତ ଲିଖିତ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବିପରୀତ କୋଣମାନେ ପରସ୍ପର ପରିପୂରକ। ସେ କ'ଣ କହିଛି, ଏକ ବୃତ୍ତାନ୍ତ ଲିଖିତ ଚତୁର୍ଭୁଜର ବିପରୀତ କୋଣମାନେ ପରସ୍ପର ପରିପୂରକ, ପରିପୂରକ ମାନେ 180 ଡିଗ୍ରୀ। ବୃତ୍ତାନ୍ତ ଲିଖିତ ଚତୁର୍ଭୁଜ ମାନେ ଗୋଟେ ଚତୁର୍ଭୁଜ ବା ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଚତୁର୍ଭୁଜ ରହିଛି। ଦେଖ, ଏ ବି ସି ଡି ଏକ ଚତୁର୍ଭୁଜ, ସେ ବୃତ୍ତ ଭିତରେ ଅଛି। ଆମକୁ ପ୍ରୁଭ୍ କରିବାର ଅଛି ଏ କୋଣ ସି କୋଣ ମିଶିଲେ 180 ଡିଗ୍ରୀ ହେବ,
বি কোণ আউ ডি কোণ মিশিলে 180 ডিগ্রি হব। ঠিক আছে, আমি দত্ত লিখিবা, দত্ত প্রামাণ্য প্রমাণ এই তিনটা কম্পলসরি রহিব। দত্ত কোণ অছি না ABCD এক বৃত্তান্ত লিখিত চতুর্ভুজ, প্রামাণ্য কোণ না এ প্লাস সি ইজ ইকুয়াল টু 180 ডিগ্রি, প্রামাণ্য কোণ না এ প্লাস সি ইজ ইকুয়াল টু 180 ডিগ্রি অর বি প্লাস ডি ইজ ইকুয়াল টু 180 ডিগ্রি, এই দুইটা আগ প্রুফ করা দরকার নাই, যে কোনসি গোটিয়ে প্রুফ কলে চলিব। ওকে, তাহলে আমি প্রমাণ স্টার্ট করিবা। ABC চাপ ও ADC চাপ দুইটি বিপরীত চাপ। বর্তমান চিত্রে দেখ ABC কোটি অছি আর ADC কোটি অছি, দেখ ABC এই চাপটা, ADC এই চাপটা, দুইটি বিপরীত চাপ, আউ দুইটি বিপরীত চাপর ডিগ্রি পরিমাপর সমষ্টি হচ্ছে 360 ডিগ্রি বা 360 ডিগ্রি। দেখ মেজরমেন্ট অফ ABC চাপ, মেজরমেন্ট অফ ADC চাপ ইজ ইকুয়াল টু 360 ডিগ্রি। আচ্ছা, মু যদি উভয় পার্শ্বরে হাফ হাফ মল্টিপ্লাই করবি তাহলে কেতে হয়ে যাব, ভালসে দেখ, মু উভয় পার্শ্বরে হাফ হাফ মল্টিপ্লাই করছি, হাফ মেজরমেন্ট অফ ABC চাপ, হাফ মেজরমেন্ট অফ ADC চাপ, কেতে না 360 / হাফ মানে 180 ডিগ্রি হয়ে যাব। ওকে, আচ্ছা, এই যে চাপটা রয়েছে ABC চাপ কাহা সহিত সমান, না তার দেখ ABC চাপর হাফ, ABC চাপর হাফ কাহা সহিত সমান, না তার অপোজিটরে যে চাপ রয়েছে তা ভিতরে যে কোণ তৈরি হচ্ছে তার হাফ সহিত সমান। তাহলে ABC চাপর হাফ হচ্ছে এই কোণর ডিগ্রি পরিমাপর, মানে সরি, ABC চাপর ডিগ্রি পরিমাপর অধা হেউছি এই কোণ সহিত সমান। ঠিক সেমিতি ADC চাপর ডিগ্রি পরিমাপর অধা হেউছি এই কোণ সহিত সমান। তাহলে দেখ মু এটি লিখি দিয়েছি প্রমেয় 2.2.6 হিসাবে। আচ্ছা দেখ, যদি আমি এই দুইটা কু মিশাইবা ADC আন্ড ABC কেতে হয়ে যাব, না এপট দুইটা মিশিব, LHS কু LHS সহিত মু মিশাইলি, RHS কু RHS সহিত মিশাইলি। ওকে, তো এই যে ADC কাহা সহিত সমান, দেখ ADC আর ABC কেতে মিলা, না হাফ মেজরমেন্ট অফ ABC চাপ, হাফ মেজরমেন্ট অফ ADC চাপ। আচ্ছা, আমি জাঁচি যে গোটে চতুর্ভুজর চারিকোণর পরিমাণর সমষ্টি 360 ডিগ্রি। দেখ চতুর্ভুজর চারিকোণর পরিমাণর সমষ্টি 360 ডিগ্রি মু লিখিছি। দেখা দেখ ADC মানে ডি কোণ, ABC মানে বি কোণ। ঠিক আছে, তুমি মানে এইটি মধ্যে প্রুভ করে দিয়ে পারিথান্ত যে ADC মানে ডি অ্যাঙ্গেল প্লস ABC মানে বি অ্যাঙ্গেল ইজ ইকুয়াল টু হাফ ABC হাফ ADC চাপ, কেতে না 180 ডিগ্রি। তাহলে বি প্লস ডি চতুর্ভুজর দুইটি বিপরীত কোণর পরিমাণর সমষ্টি 180 ডিগ্রি, মানে পরিপূরক প্রুভ হয়ে গেল। ঠিক সেইভাবে এটি দেখ আমি এটি কোণ পকাইলে বি আউ ডি জায়গায় পকাইলে 180 ডিগ্রি, 180 ডিগ্রি নিয়ে সেপটে মাইনস কলে রহিযিব কেতে, এপটে না এ প্লস সি, এপটে 360 - 180 কেতে লা 180 ডিগ্রি। এটি বাহারলা বি প্লস ডি 180 ডিগ্রি, এটি বাহারলা এ প্লস সি হচ্ছে 180 ডিগ্রি। তা মানে গোটে বৃত্তান্ত লিখিত চতুর্ভুজর বিপরীত কোণ মানে পরস্পর পরিপূরক। ঠিক আছে, কোউঠি কোউ জিনিস প্রয়োগ করিব সে জিনিস টিকে ভালরে মনে রাখিকি যিব। ওকে, তো আমি এবার নেক্সট কোশ্চিন দেখিবা। নেক্সট কোশ্চিন এইটা মধ্যে 5 মার্কর কোশ্চিন, 5 মার্ক। কোণ রয়েছে কোশ্চিন, ABC ত্রিভুজর পরিবৃতর কেন্দ্র ও, ত্রিভুজর এক অন্তস্থ বিন্দু, অন্তস্থ বিন্দু, সে কোণ কী না ABC গোটে ত্রিভুজ, তার গোটে পরিবৃত রয়েছে, আর সে পরিবৃতর কেন্দ্র হচ্ছে ত্রিভুজর গোটে অন্তস্থ বিন্দু, আর সে বিন্দুর না হচ্ছে ও। ওকে, তাপরে কোণ হয়েছি, হেলে প্রমাণ কর যে মেজরমেন্ট অফ ABC প্লস, হেলে প্রমাণ কর যে মেজরমেন্ট অফ BAC প্লস মেজরমেন্ট অফ OBC ইজ ইকুয়াল টু 90 ডিগ্রি। তো এই যে BAC আর OBCটা কোটি অছি দেখিবা, দেখ আমি ABC বৃত্ত অঙ্কন করছেন, সেটা ABC ত্রিভুজর বাহারে অছি, দেখ এটা হচ্ছে ABC ত্রিভুজ, এটা হচ্ছে তার পরিবৃত, এটা হচ্ছে সে পরিবৃতর কেন্দ্র ও, তো আমাকে প্রমাণ করার অছি BAC, BAC মানে এই কোণটা প্লস OBC, OBC এই কোণটা মিশিলে 90 ডিগ্রি হব। ওকে, চাল মিশাইবা। আচ্ছা দেখ, এই যে ODটা হচ্ছে কোণ না ইয়া প্রতি লম্ব, এটা হচ্ছে ব্যাসার্ধ, কেন্দ্র ঠারু ব্যাসার্ধ প্রতি আমি যদি লম্ব অঙ্কন করিবা, এটা হচ্ছে লম্ব অঙ্কন করছি। আচ্ছা, সে দেখছি, দেখ দত্ত প্রামাণ্য ও প্রমাণ এটা তিনটা কম্পলসরি রহিব, মতে নেক্সট টাইম যেমনি কহিবাকে না পড়ে। ওকে, দেখ দত্ত, দত্ত কোণ অছি না ABC ত্রিভুজর পরিবৃতর কেন্দ্র ও, এটা আমাকে জানা আছে। প্রামাণ্য কোণ না মেজরমেন্ট অফ BAC প্লাস মেজরমেন্ট অফ OBC ইজ ইকুয়াল টু 90 ডিগ্রি। তো প্রমাণ কার্য আমি এবে আরম্ভ করিবা। ঠিক আছে, দেখ ত্রিভুজ OBD, দেখ
ओ बी डी ए त्रिभुजटा एंड त्रिभुज ओ डी सी ओ डी सी ए जो छोटो दीटा त्रिभुज मध्य आमे कौन कौन सामान अच्छे देखा सो देट ताक सर्वसम करवा ओ बी इज इक्वल टू ओ सी देख ओ बी इज इक्वल टू ओ सी कौ बेसीस ना दुटाक त्रिभुजर व्यासार्ध आउ गोटे त्रिभुजर सब व्यासार्ध तो सामान अच्छा तापर ना ओ डी साधारण बाहू ओ डीटा देख साधारण बाहू अच्छी ठीक अच्छे एंड ओ डी बी ओ डी सी 90 डिग्री देख ओ डी बी ओ डी सी एटा होची 90 डिग्री ताहले त्रिभुज ओ बी डी एवं त्रिभुज ओ डी सी सर्वसम कौ हिसाब रे ना बा को बा सर्वसमता हिसाब रे जो सर्वसमता हिसाब रे त्रिभुज द्वय सर्वसम सेटा ब्राकेट रे लिखिबा निहाती दरकार ओके त्रिभुज द्वय सर्वसम हो गला आ बाकी त्रिभुजर अन्य जो सब अंश समान नहांती से माने ऑटोमेटिकली समान हो जिवे समान हला परे कोटा हबो ना मेजरमेंट ऑफ ओबीडी इज इक्वल टू मेजरमेंट ऑफ ओसीडी ओबीडी ओसीडी कोठी अछि देखो ओ बी डी ओ सी डी त माने एटा एटा दीटा को समान हो गले ठीक अछि आउ कोन समान हेले ना देखो ओ बी सी ओ सी बी ओ बी सी कोठी अछि ना ओ बी सी अच्छा आमे एटा को पूरा नाटा को लिखि देले ठीक अछि तापर कोन हेला ना त्रिभुज ओ बी सी रे तीन कोण रो परिमाण रो समष्टि होची 180 डिग्री आमे जानि छेंती आ ओ बी सी त्रिभुज रो कोण मानकर नाम कोण ना ओ बी सी ओ सी बी एंड बी ओ सी देखो ओ बी सी ओ सी बी दीटा को इक्वल अछि दीटा इक्वल जिनस माने मिसेबा जहा गोटा को दुई रे गुणी दबा सेया त सेत पई ओठी 2 ओ बी सी लिखि छी आ ई जो बी ओ सी जगह रे 2 बी ए सी केमती लिखि छी देखो केमती हला एटा ना बी ओ सी ए कोणर परिमाण ए कोणर दुई गुणा समष्टि सहित समान एटा आमे आगुरु अनुसिद्धांत प्रमेय उपवाद्य मानक रे पढ़ी के आसछे ठीक अछि तो से हिसाब रे मु एठी लिखिली 2 मेजरमेंट ऑफ ओ बी सी प्लस 2 मेजरमेंट ऑफ बी ए सी इज इक्वल टू 180 डिग्री अच्छा उभय पद रे दुई अछि 2 अछि 2 टा को मु कॉमन नहीं परिबी आर पटे डिवाइड कर दे परिबी तो दीटा आगुरु आमे 2 कॉमन ले जिबा 2 कॉमन नेला परे रहिबो ओ बी सी एंड बी ए सी सी टू टा 180 डिवाइड हे 180 रे 2 डिवाइड कले के 90 रो जोटा कि आमको प्रमाण कराया यहाँ प्रमाण कराया प्रमाण बर्तमान हो जाए आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा मैंने से क्वेश्चन अर्रे आउ गोटे क्वेश्चन थी कौन रही क्वेश्चन देख भल त्रिभुज ए बी सी संपृक्त बी सी बाहू ए बी बाहू और एसी बाहू को पी क्यू आर वृत्त यथाक्रमे पी क्यू आर बिंदु रे स्पर्श करे माने क्वेश्चन टाक बिट बाय बिट पढ़ सो दैट क्वेश्चन टा तुम्हें बुझीपर आ क्वेश्चन बुझीगले आंसर तुम मन को ऑटोमेटिक आसीबो ठीक अच्छे तो सी कौन देची ना गोटे त्रिभुज अच्छी ए बी सी से जो ए बी सी त्रिभुजर ए बी बाहू बी सी बाहू आउ एसी बाहू गोटे वृत्त अच्छी पी क्यू आर से पी क्यू आर वृत्त को पी क्यू आर बिंदु रे स्पर्श करुच्छे ठीक अच्छे तो स्पर्श कले कौन टा है ना आमको प्रमाण कराया प्रमाण कर जे ए क्यू इज इक्वल टू हाफ होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस ए सी आम यहाँ प्रमाण करवा तो दत्त प्रामाण्य प्रमाण तो निहती लिखा दत्त कौन देची ना दत्त देची त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज ए बी सी ए बी बाहू वृत्त को क्यू बिंदु रे छेद करुच्छी एसी बाहू वृत्त को पी बिंदु रे छेद करुच्छी एंड बी सी बाहू वृत्त को पी बिंदु रे छेद करुच्छी एसी बाहू वृत्त को आर बिंदु रे छेद करुच्छी बी सी बाहू पी बिंदु रे ए बी बाहू क्यू बिंदु रे ठीक अच्छे एटा होची दत्त प्रामाण्य कौन अच्छी ना ए क्यू इज इक्वल टू हाफ होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस एसी आमको यहाँ प्रमाण कराया पड़ो ठीक अच्छे तो आम एवं प्रमाण कार्य स्टार्ट करवा देख एटा होची वृत्तर गोटे बहिस्त बिंदु ए बिंदु तो ए बिंदुरु वृत्त प्रति जो दुईट स्पर्शक अंकन करा जाई परिबो से दुईट स्पर्शक खंडर दैर्घ्य समान आम एटा पढ़ी चंती ताहले ए ए क्यू ए आर दुईटा स्पर्शक खंड ए बिंदुरु अंकित होईची ताहले से दुईटा इक्वल हबो सेमिति सी बिंदु होची वृत्तर गोटे बहिस्त बिंदु सी आर इज इक्वल टू सीपी से सी बिंदुरु स्पर्शक खंड सी आर इज इक्वल टू सीपी ओके सेमती बी बिंदुरु बीपी आउ बी क्यू दुईटा हूँ स्पर्शक खंड से दुईटा मध्य इक्वल हे ठीक अच्छे ताल चलो एवं आम नेक्स्ट स्टेप कौन अच्छी अच्छा टू ए क्यू मान ए क्यू प्लस ए क्यू ओके तो ए क्यू जगह आम ए क्यू लिखिले
ए क्यू एटी ए क्यू जगह मु ए आर लिखिदेली मन पकाओ पूर्वर मु प्रमाण करी ए क्यू इज इक्वल टू ए आर तो से ए क्यू जगह ए आर लिखिली ओके अच्छा ये जो ए क्यू देख ए क्यू कौटे अच्छी ए क्यू इज इक्वल टू ए बी प्लस बी क्यू लिखिपरि ए क्यू इज इक्वल टू बी क्यू प्लस ए बी और ए बी प्लस बी क्यू सेमती ए आर जगार एस सी प्लस सी आर मुखिपरि चित्र देख अच्छा ए बी एस सी त्रिभुजर दुटा बाहू से दुटा को रखी ये जो बी क्यू आउ सी आर बी क्यू सी आर देख कौटी अच्छी बी क्यू आउ सी आर अच्छा सी आर सीपी सहित इक्वाल आउ बी क्यू बीपी सहित इक्वाल ताल यू सी आर जगार सॉरी बी क्यू जगह बीपी सी आर जगह सीपी बीपी आउ सीपी जो मिसीज केते बीसी देख ये टू ए क्यू इज इक्वल टू ए बी प्लस ए सी प्लस बी सी ताल ए क्यू के हम ना टूटा ये आसिक डिड हो क्यू इज इक्वल टू हाफ होल इन टू ए बी प्लस बी सी प्लस ए सी प्रूफ जोटा कि आमको प्रमाण करने को देखा ठीक अच्छे एवं आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन रही नेक्स्ट क्वेश्चन हूँ कौन सी एक वृत्तर एक डिग्री नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छे देखा नेक्स्ट क्वेश्चन टी हूँ कौन सी एक वृत्तर एक चापर डिग्री परिमाप 40 डिग्री माने गोटे वृत्त अच्छी तार डिग्री परिमाप माने थीटा थीटा इज इक्वल टू 40 डिग्री एवं अन्य एक वृत्तर समदर्घ्य विशिष्ट चापर डिग्री परिमाप होउछि 60 डिग्री माने आउ गोटे वृत्त रही से चापर डिग्री परिमाप के 60 डिग्री एटा थीटा वन आम एटा नहीं जावा थीटा टू के 60 डिग्री हेले उभय वृत्तर व्यासार्धर अनुपात निर्णय कर ताल मन कर यार व्यासार्ध हूँ आर वन यार व्यासार्ध हूँ आर टू ठीक अच्छे से कौन कही चापर दैर्घ्य सामान दुटा आग वृत्तर यहाँ वृत्त वन यहाँ वृत्त टू पर यार चाप एल वन यार चाप हूँ एल टू ठीक अच्छे अच्छा चापर दैर्घ्यर पर गोटे फर्मूला थी कौन हम यार ना एल वन इज इक्वल टू थीटा बाय 180 डिग्री इंटू पाई आर वन यहाँ वृत्त वन ठीक अच्छे सेमती वृत्त टू पर कौन हम ना एल टू इज इक्वल टू थीटा टू यहाँ थीटा वन ठीक अच्छे थीटा टू बाय 180 डिग्री इंटू पाए आर टू ओके सी दे चाप द्वयर दैर्घ्य सामान तमें एल वन इज इक्वल टू एल टू एल वन जगह मुझे लिखिपरि ना थीटा वन बाय 180 डिग्री थीटा वन टा के ना 40 डिग्री थी ताले 40 डिवाइडेड बाय 180 इंटू पाई आर वन एल टू जगह मुझे लिखिपरि थीटा टू बाय 180 तो मैंने थीटा टू थी 60 60 बाय 180 इंटू पाई आर टू पाए पाए कटिगला 180 कटिगला बोथ सैड्रु ठीक अच्छे इक्वाल अच्छी तेल यहाँ हो 40 आर वन इज इक्वल टू 60 आर टू आमको कौन काढ़ व्यासार्ध द्वयर अनुपात तमें आर वन बाय आर टू आर वन बाय आर टू के देख ये 40 अच्छी 40 टा कौट रठी तले रोर 60 रो आर वन बाय आर टू इज इक्वल टू 60 बाय 40 जीरो जीरो कटिगला टू रे काटिले 3 टू रे काटिले 4 तमें के 3 बाय 2 आर वन बाय आर टू इज इक्वल टू 3 बाय 2 ताल आम लिखिपर आर वन इज टू आर टू इज इक्वल टू 3 इज टू 2 ताल वृत्त द्वयर व्यासार्धर दैर्घ्यर अनुपात हूँ 3 इज टू 2 चापर फर्मूला मन रख ठीक अच्छे एवं आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा या अर रे मध्य गोटे क्वेश्चन रहा देख ये सब क्वेश्चन 5 मार्क मुझे प्रथम कही रखी नेक्स्ट क्वेश्चन कौन रही ना 7 सेंटीमीटर दैर्घ्य बाहु विशिष्ट गोटे समघनाकार काठखंड को काटी एक बृहत्तम गोलक परिणत करागला गोलकर घनफल स्थिर कर सी कौन देख क्वेश्चन टा कौन कर बुझ फास्ट सी देखिए 7 सेमी बाहु विशिष्ट गोटे समघनाकार काठखंड गोटे काठखंड थी समघनाकार काठखंड तार बाहुर दैर्घ्य 7 सेंटीमीटर ताले बाहु मनकर ए नहीं जीवा तार बाहुर दैर्घ्य हूँ ए जोटा कि 7 सेंटीमीटर ताको काटिकी गोटे बृहत्तम गोलक तैयारी करागला से गोलकर घनफल पचार अच्छा से जो गोलक आउ समघनाकार बाहु भितर किसी रिलेशन अच्छी कि निहाती अच्छी कौन अच्छी ना समघनाकार जो व्यासटा रही तार बाहु सहित सामान हम ठीक अच्छे ताल आम कौन पाइले ना समघनाकार समघनाकार हाँ समघनाकार काठखंडर बाहु
समघनाकार जो बाक्स रही काठखंड रही तार बाहू गोलकर व्यास सहित सामान ताने ये सात सेंटीमीटर टा अच्छी से गोलकर व्यास सहित सामान तो जी व्यास सात सेंटीमीटर हे तो व्यासार्ध के हम ना व्यासर अधा 7/2 ताले गोलकर व्यासार्ध आमको मिलगला के 7/2 से पचार घनफल घनफल के गोलकर घनफल सूत्र के 4/3 पायर क्यू एवं आम तार मूल्य पकेबा के 4/3 इंटु पाए पायर मूल्य के ना 3.14 ये देखिए देख पायर मूल्य 3.14 इंटु आर क्यू आर हूँ 7/2 आर क्यू के 7/2 क्यू याको जदि आम सॉल्व करिबा के आस 53851 डिवाइडेड बाय 3 इटा को सॉल्व कले एति के आसिब याको आम डेसिमल रे कन्वर्ट करिबा डेसिमल रे कन्वर्ट कले अच्छा याको आम जदि डेसिमल रे कन्वर्ट करिबा तले हिजिब 179.5 घन सेंटीमीटर कहीं ना ये सेंटीमीटर अच्छी तो घन सेंटीमीटर आसिब तो यहाँ हूँ परिमितर क्वेश्चन फर्मूला गुड़ा सबूर मन रख गोलकर घनफल केमती बाहर आ बाकी जहाँ सब फर्मूला रही है से गुड़ा भलसे मन रखी एवं आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा भलर देख नेक्स्ट क्वेश्चन कौटू आसिकोणमिति आसिकोणमिति गोटे क्वेश्चन आसव मैंने दुईटा क्वेश्चन आसव से दुईटा क्वेश्चन तुम मैंने गोटे क्वेश्चन कर ठीक अच्छे तो बर्तमान देख से कौन नहीं त्रिभुज ए बी सी एटा त्रिभुज ए बी सी रे प्रमाण कर जे साइन बी प्लस सी बाय टू इज इक्वल टू कॉस ए बाय टू आमको यहाँ प्रमाण करार अच्छा अच्छा मत कह त्रिभुजर तीन कोण परिमाण समष्टि के 180 डिग्री ताहले आमे लिखिपर ए प्लस बी प्लस सी इज इक्वल टू 180 डिग्री ठीक अच्छे अच्छा तापर आम एलएचएस नवा एलएचएस नहीं कि प्रूव करवा इज इक्वल टू आरएचएस अच्छा एलएचएस रे कौन अच्छी ना साइन बी प्लस सी डिवाइडेड बाय टू आम ये कौन करवा ना ये गोटे एटे आड करवा आउ एटे सब्सट्रैक्ट करिया कले कौन हो साइन ए प्लस बी प्लस सी माइनस ए डिवाइडेड बाय टू ठीक अच्छे देख मुझे एटे ये जोग करियोग करी ए ए दुटा कटि जापर कटिगले बी प्लस सी हम कि काटबी कहीं मतलब दरकार अच्छे मुझे नहींचि ओके ठीक अच्छे साइन देख ए प्लस बी प्लस सी के 180 डिग्री ताजगे मुझे 180 डिग्री पकेबी 180 डिग्री माइनस ए बाय टू ठीक अच्छे देख यहाँ साइन 180 डिग्री बाय टू आउ ए बाय टू हम तेल 180 डिग्री बाय टू टा के 90 डिग्री तेल यहाँ हो साइन 90 माइनस ए बाय टू मन पका फर्मूला साइन 90 माइनस थीटा केते कॉस थीटा थीटा जगह अच्छी ए बाय टू ताले इटा हिजिबो कॉस ए बाय टू जोटा कि आरएचएस सहित समान आरएचएस केते अच्छी कॉस ए बाय टू प्रूव्ड हो गला एबे आमे तार और रे जो क्वेश्चन टी अच्छी सेटा देखिबा सेटा कौन रही त्रिभुज ए बी सी रे बी आंगल इज इक्वल टू 90 डिग्री हेले प्रमाण कर साइन स्क्वायर ए प्लस त्रिभुज ए बी सी रे बी कोणर परिमाण 90 डिग्री हेले प्रमाण कर साइन स्क्वायर ए प्लस साइन स्क्वायर सी इज इक्वल टू 1 आमको सेटा प्रमाण करार अछि ताले चलो प्रमाण करिबा देखो त्रिभुज ए बी सी रे बी कोणटा हेगला 90 डिग्री बाकी जो कोण दुटा रहिला तार समष्टि भी 90 डिग्री हबो ठीक अछि बाकी केउ कोण दुटा रहिला ना ए कोण आ सी कोण ताहले आमे लिखि परिबा ए प्लस सी इज इक्वल टू 90 डिग्री ठीक अच्छे ओके ताले देख एटा को एपटे रखिकी एपट को सी नहीं पारि के ले इज इक्वल टू साइन 9 ए इज इक्वल टू 90 माइनस सी हो उभयर साइन नहीं जीवा साइन ए इज इक्वल टू साइन 90 माइनस सी साइन ए इज इक्वल टू साइन 90 माइनस सी अच्छा एटा कौन साइन 90 माइनस थीटा फॉर्म रे अच्छी साइन 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू कॉस थीटा ताहले से हिसाब रे हेटा हे जीवो साइन ए इज इक्वल टू कॉस सी उभय पार्श्वर आम वर्ग नहीं जीवा माने स्क्वायर नहीं जीवा नहीं गले कौन हबो ना साइन स्क्वायर ए इज इक्वल टू कॉस स्क्वायर सी ठीक अच्छे एटा को जस्ट मन रखता इक्वेशन 1 देकी एबे आमे आरएचएस को नबा आर
एबे आमे एलएचएस को देखिबा। एलएचएस कौन थिला ना, एलएचएस थिला साइन स्क्वायर ए प्लस साइन स्क्वायर सी। अच्छा साइन स्क्वायर ए आम को केते मिली थिला, कॉस स्क्वायर सी, तो ता जगह आम तार मूल्य पकई देबा। कौन पकेबा एठी ना कॉस स्क्वायर सी प्लस साइन स्क्वायर सी। अच्छा साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा केते वन थिला, तो एटा हिजबे केते कॉस स्क्वायर थीटा साइन स्क्वायर थीटा जस्ट उल्टा अछि, तो ताकू आम सीधा करदे। चलो सी कहीं मंध कर साइन स्क्वायर सी प्लस कॉस स्क्वायर सी सीधा करदे, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा वन, तो या जगह आम वन लिखिदे, यहीटा ही थिला। तो आरएचएस इज इक्वल टू आरएचएस प्रूव्ड। एबे आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, नेक्स्ट क्वेश्चन देख कौन दे अंकन दे अंकन कौन दे ना देख, 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन करी एथिरे एक समबाहु त्रिभुज परिलिखन कर। ताल चलो आमे केमिति अंकन करिबा सेटा देखिबा। तो एथिपाई आमे कौन करिबा ना प्रथमे 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध अंकन करिबा बा रेखा खंड अंकन करिबा। ताल चलो आमे कौन करिबा ना 2.5 सेंटीमीटर देख, 2.5 कोठी 2.5 हिची देख, एठी एटा होची 2.5, ये होची 2.5 सेंटीमीटर गोटे रेखाखंड अंकन करापर कौन करवा आम यहाँ व्यासार्ध रूपे नहीं कि एक वृत्त अंकन करवा। ठीक अच्छे चलो वृत्त अंकन करवा, देख देख यहाँ हूँ कंपास। एबे आम नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, नेक्स्ट क्वेश्चन हूँ देख भल भाव देख अंकन क्वेश्चन आंकन दुईटा क्वेश्चन आसव से दुईटू तुम्हें मैंने गोटे कर। एटी कौन रही देख, 2.5 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट एक वृत्त अंकन करी एथिरे समबाहु त्रिभुज परिलिखन कर। आम जिते बड़े अंकन करी थांती सेते बड़े गोटे रफ चित्र करी थांती, आउ से रफ चित्र को देखिकी आम गोटे मानने सुंदर चित्रटे स्केल पेनसिल प्रोट्रैक्टर बा कंपास साहाज्यरे अंकन करी थांती। मु वर्तमान तुमको रफ चित्र अंकन करी देखेबी, आउ तार फेयर चित्र तुम्हें मैंने कॉपी रे करिवो। ठीक अच्छे तो चलो आम रफ चित्रटा भी स्टार्ट करिबा। तो रफ चित्रटा कौन हम ना प्रथम आम 2.5 सेंटीमीटर रो व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्त अंकन करिबा। ठीक अच्छे ताले आम कौन करिबा ना देख, आम प्रथम स्केल नहीं जीवा, स्केल 2.5 सेंटीमीटर देख, यू यू जाए 2.5 सेंटीमीटर है। ठीक अच्छे 2.5 सेंटीमीटर नहीं गले, ये 2.5 सेंटीमीटर को नहीं कि आम वृत्त अंकन करवा व्यासार्ध रूपे नहीं वृत्त अंकन करवा। तले चलो वृत्त अंकन करवा, वर्तमान या व्यासार्ध रूपे नेबा। देख वर्तमान आमर 2.5 सेंटीमीटर रो व्यासार्ध विशिष्ट वृत्त हो जाइछि। एबे आम कौन करवा ना एबे आम ये केन्द्र बिंदु रे व्यासार्ध को सरल रेखा रूप से नहीं कि रेखाखंड रूप से नहीं कि 180 डिग्री माइनस ए आंगेल रो गोटे आंगेल तैयारी करिबा बा कोण तैयारी करिबा। ए आंगेल एठी केते ना जदि त्रिभुजटा ए बी सी हुए समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुजर प्रत्येक कोणर परिमाण 60 डिग्री, तो 180 माइनस 60 केते 120 डिग्री, तमाने आमे एठी 120 डिग्री अंकन करिबा। केमती अंकन करिबा ना देखो एठी प्रथमे कंपास रे चाप नबा, एठु रखिके एठी थरे काटिबा 60 हबो, एठी थरे काटिले 120 हबो, तले एटा को एटा जॉइन करिबा। पुणी एटी 180 डिग्री माइनस बी कोण माने 180 माइनस बी के 60 120 डिग्री एटी मध्य से यहाँ को भूमि रूप से नवा, यहाँ को भूमि रूप से नवा। देख कंपास गोटे चाप नवा, थे काटिले 60 आउ थे काटिले 120, यहाँ को जॉइन करवा आईटा ऑटोमेटिकली तो 120 हो। एबे कौन करिबा ना एठी आमे कंपास साहाज्य रे 90 डिग्री अंकन करिबा, थरे चाप काटिबा 60 आउ थरे चाप काटिबा 120, एई दीटा को सम दिखंड कले 90 हबो। 90 हेले आमे ऊपर को बढ़ेबा आउ तल को बढ़ेबा। ठीक अछि एठारे मध्य 90 डिग्री अंकन करिबा, कंपास रे चाप काटिबा 60 180 दीटा को सम दिखंड कले 90, तो एटा को मध्य बढ़ेबा। एठारे मध्य 90 डिग्री अंकन करिबा, थरे काटिले 160 आउ थरे काटिले 120, एई दीटा को सम दिखंड कले 90 हबो, ताले 90 करके एटा को बढ़िया। वर्तमान आम को जो त्रिभुजटा मिलला सेटा ए बी सी समबाहु त्रिभुज। पिला माने एटा थिला रफ चित्र, एटा आमे केते करथिले 120, एटा मध्य 120, एटा मध्य 120।
ठीक अच्छे आईटा को तुम्हें मैंने जिते बड़े निजो कॉपी रे करिबो बहुत सुंदर देखा जिबो। आउ गोटे जिनस मन रख जिते बड़े भी तुम्हें अंकन करिबो इरेजर जम्मा भी यूज करिबनी तुम्हार अंकन फिगरटा जिते भल हम तुमको मार्क से बेसी मिलिबो माने से फुल मार्क ही मिलिबो। ठीक अच्छे पिला माने हैप्पीअरली एग्जाम रे जिते सब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आसीबार अछि से सब क्वेश्चन आम ए वीडियो रे विथ आंसर डिस्कशन कले तुम्हें माने ये क्वेश्चन गुड़ा को जदि प्रैक्टिस करके जीव एग्जाम रे निहाती भल कर एंड तुम्हें माने आउ जदि चाहुच दशम श्रेणी बोर्ड एग्जाम रे बहुत भल करिया पाई माने बहुत भल नंबर रखिया पाई ताहले आभेति लर्निंग आप को निहाती डाउनलोड कर से एनिमेटेड वीडियो सहित नोट्स रही एंड एग्जाम क्वेश्चन मध्य रही जो गुड़ाक तुम्हें माने प्रैक्टिस कले बहुत भल कर एंड एप्लीकेशन रा लिंक डिस्क्रिप्शन रे अच्छी तुम्हें माने जाई के सेठू डाउनलोड कर पार एंड तुम मानक पई गोटे गुड न्यूज मध्य अच्छी जो थे कि 80% डिस्काउंट एवं चली आउ डेरी नक जल्दी जल्दी आवेती लर्निंग आप को डाउनलोड करो।